चलो भाई लोगों, मालिक जिम पहुंच गया है और भारी डंबल उठाने जा रहा है। पेटूलाल, जल्दी से ग्लूकोज का ईंधन भेजो, आज तगड़ा वर्कआउट करना है। एनर्जी भाई रुक जाओ, कोई हैवी वेट मत उठाना। मालिक सुबह से बिना कुछ खाए पिए सीधे जिम घुस गया है। अंदर ग्लूकोज का स्टॉक बिल्कुल खत्म है। अरे बाप रे, ये क्या हो रहा है? ताकत लगाने के लिए ईंधन ही नहीं है, ईंधन ही नहीं है। मेरी सारी मांसपेशियां खिंच रही हैं। मालिक बिना कुछ खाए जबरदस्ती वेट उठा रहा है। मैं टूटने वाला हूँ। अब कोई रास्ता नहीं बचा। मालिक चक्कर खा के गिर ना जाए, इसलिए मुझे मजबूरी में शरीर की खुद की मसल्स को ही तोड़कर एनर्जी बनानी पड़ेगी। ये मालिक अपनी बॉडी बनाने आया या मिटाने? दोस्तों, सुबह खाली पेट भारी वर्कआउट करने से शरीर फैट के साथ साथ आपकी मसल्स को भी बर्न करने लगता है, जिससे कमजोरी और चोट का खतरा बढ़ जाता है।